अगर आपको लगता है कि सिर्फ इंसानों को अजीब पोज में सोने की आदत होती है, तो जरा पक्षियों को देखिए। ये कमाल के जीव अक्सर एक टांग पर खड़े होकर सोते हैं, और मजे की बात यह है कि उन्हें इसमें कोई परेशानी भी नहीं होती। इसका राज है उनकी खास टेंडन लॉकिंग मैकेनिज्म। जब वे एक टांग मोड़ते हैं, तो उनके पंजे खुद ब खुद टहनी या जमीन को कसकर पकड़ लेते हैं, जिससे गिरने का कोई खतरा नहीं रहता। और तो और, कुछ पक्षी उड़ते उड़ते भी सो सकते हैं। हाँ, एल्पाइन स्विफ्ट जैसे पक्षी हफ्तों तक हवा में रह सकते हैं और बीच बीच में झपकी ले लेते हैं। अब बताइए, ऐसा टैलेंट तो हम इंसानों को भी चाहिए। लेटने की झंझट ही खत्म।